Hello friends, let's continue the lesson. Endogenetic process. Here we are going to learn about two different types of movements. Of slow movements and sudden movements. And in the previous lesson we learned about rift valleys too. So today we are moving to continent building or epirogenetic movements. It's a slow movement. Slow movements occur towards the center from the or from the earth center towards the earth's crust. मतलब ये slow movements earth की core में से लेके crust में जा रहा है. It's coming from core to the crust. So these movements is a slow process. So because of these movements a vast part of the earth's crust is uplifted or get subsided. तो ये जो slow movement की वजह से क्या करे क्या हो जाएगा कि बीच में का जो पोर्शन है और अर्थ का ये जो as we know that most of the part of the earth surface is under the water. अर्थ की मेजर पोर्शंस सी लेवल के नीचे है. सो वो जो पोर्शंस क्या करेगा स्लोली स्लोली इट बिकेम अपलिफ्टेड व्हेन द पार्ट ऑफ द अर्थ क्रस्ट इज अपलिफ्टेड और अबव द सी मीन सी लेवल. और वो जो पार्ट जब अर्थ क्रस्ट के ऊपर और सी लेवल के ऊपर आएगा देयर forming the continents. Continents are formed. Therefore, these movements are called continent building movements. इसलिए ये जो movements को continent building और continent building movements बोलते हैं. Extensive plateau can be also formed because of such movements. बहुत बड़ा vast plateaus भी ये movements के वजह से form हो जाएगा. It's quite happen. ऐसे भी हो सकता है. If the original continent portion of the crust subsides below the sea level, it forms a part of the seabed. जब ये slow movements की वजह से earth के ऊपर जी ऊपर की जो portion है sea level के ऊपर की जो portion धीरे धीरे पानी के अंदर जाएगा. So that create a seabed. तो उसको हम seabed भी बोलते हैं. So this is all for a continent building. Continent building मतलब इतना है कि कोर से अर्थ की सेंटर पोर्शन से एनर्जी रिलीज होता है और जो एनर्जी के वजह से स्लो मूवमेंट्स अर्थ के अंदर फॉर्म हो जाएगा और एनर्जी धीरे धीरे अर्थ की एक पोर्शन और क्रस्ट की एक पोर्शन सी लेवल की ऊपर लेके आएगा. सो इट बिकेम ए लैंड एरिया. वो एक लैंड एरिया हो जाएगा देयर फॉर्म ए लैंड. सो दैट इज़ कॉल्ड ए कॉन्टिनेंट. उसको हम कॉन्टिनेंट बोल सकते हैं. Then, next topic is sudden movements. Now we learned about slow movements. Next is a sudden movement. In the beginning of the chapter, we have discussed about studied the news item on earthquake. Chapter ki shuruaat mein humne earthquake ke baare mein learn kiya tha. That happened in Nepal. Earth means ground and quake means trembling. Earth means ground or quake means trembling. तो ऐसे हिलना ट्रम्बलिंग मीन्स हिलना. सो अर्थक्यूक इज ए मूवमेंट ऑफ दी अर्थ क्रस्ट. अर्थक्यूक मीन्स अर्थ की क्रस्ट की जो पोर्शन है वो थोड़ा ऐसे हिलता है. दैट मूवमेंट और दैट ट्रम्पलिंग इज कॉल्ड अर्थक्यूक. यू हैव बीन एक्वेंटेड विद द मैग्नीट्यूड एंड द इफेक्ट्स ऑफ द अर्थक्यूक थ्रू द एक्टिविटी बिगिनिंग ऑफ द चैप्टर इटसेल्फ. और अर्थक्यूक क्या मैग्नीट्यूड क्या है उसके बारे में हमने उधर एक एक्टिविटीज़ लिखा था. मैग्नीट्यूड क्या है और अर्थक्यूक क्या इफेक्ट्स क्या है वो सब चीज़ के बारे में हमने डिस्कस किया था. देन नाउ वी विल लुक इनटू द सडन मूवमेंट्स कॉल्ड अर्थक्यूक्स एंड वोल्केनोस इन द अर्थ्स इंटीरियर डिटेल्स. सो अभी अर्थ का क्रस्ट पोर्शन हमने छोड़ दिया. अब अर्थ की अंदर जो कुछ मूवमेंट्स होता है वो भी लर्न करना पड़ेगा अभी. सो अर्थक्यूक्स because of the movements occurring in the interior earth's tremendous tension created in the earth's crust when the tension goes beyond the limits the original energy released form in the form of waves thus resulting the trembling of the earth's surface. Earthquake occurs in the magnitude of the earthquake is measured by Richter scale. Because of the movements of occurring the interior of the earth, earth की अंदर part में एक interior part में interior means अंदर tremendous tension is created.
एक बहुत बड़ा टेंशन क्रिएट करेगा, ये जो मूवमेंट्स की वजह से एक टेंशन क्रिएट हो जाएगा। एट दैट टेंशन एक लिमिट के ऊपर जाने के बाद वहाँ से एक एनर्जी रिलीज हो जाएगा इन द फॉर्म ऑफ वेव्स, वेव्स फॉर्म में वो एनर्जी रिलीज हो जाएगा एंड दिस रिजल्टिंग अ ट्रम्पलिंग, वो एक शेक, एक ट्रम्पलिंग अर्थ का सरफेस में क्रिएट करेगा एंड देयर इज आई से अर्थक्वेक ऑकर्स इन दिस वे। अर्थक्वेक ऑकर्स एंड अर्थक्वेक वी मेनली कैलकुलेट इन दी मैग्नीट्यूड एंड वी मेजरिंग इट इन विद रिक्टर स्केल, रिक्टर स्केल के हेल्प के साथ हम अर्थक्वेक कैलकुलेट करेगा एंड दैट इज इन मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड में अर्थक्वेक कैलकुलेशन। सो देर आर सम कॉसेस ऑफ द अर्थक्वेक्स आर देयर दैट वी हैव टू स्टडी इन डिटेल। सो हियर इज अ पिक्चर फॉर यू दैट यू कैन सी टेंशन आर क्रिएटिंग हियर एंड एनर्जी इज इन द लिमिट देन द एनर्जी रिलीजिंग थ्रू टू द अर्थ सर्फेस फ्रॉम द फोकस टू सर्फेस। सो सम रीजन्स आर देयर फॉर एवरी अर्थक्वेक, सो लेट अस स्टडी अबाउट द कॉसेस ऑफ द अर्थक्वेक। It may be the moving of the plates or colliding the plates, then plates sliding one below the other, forming fractures on the rock layers or due to tension or in the interior of the earth or occurring a volcanic eruption. All these factors may be a reason for a earthquake. Let's learn about one by one. First one is moving of the plates. Moving of the plates means earth की अंदर बहुत ज़्यादा सरफेस में एक joints है, सभी earth का एक joints है earth के अंदर और बाहर बहुत ज़्यादा energy release होने के लिए बहुत ज़्यादा cracks भी हैं। So ये जो plates थोड़ा इधर उधर move हो जाएगा, like इतना सोचना है हमारा कॉन्टिनेंस का जैसे एक landform, वो landform इधर उधर जब वो move होता है वो मूवमेंट के अनुसार ये मूवमेंट के अनुसार अर्थ का सरफेस भी थोड़ा मूव हो जाएगा, देयर क्रिएटिंग अर्थक्वेक्स। सो ये ब्लू लाइन बॉर्डर यू कैन सी देयर, दिस ब्लू लाइन बॉर्डर इज द मार्जिन्स ऑफ एवरी प्लेट्स, ये प्लेट्स का मार्जिन्स है ये ब्लू एंड वायलेट कलर का, दिस ऑल दिस आर प्लेट्स, हर एक कॉन्टिनेंट्स इज एक्चुअली लोकेटेड इन ए प्लेट्स, हर एक continents are located in a particular area of plates. So this is a picture of plates. ये जो plates का movements की एक इतना image करना है, this portion is a land area, एक continents का जैसा एक land area है, वो land area थोड़ा इधर उधर move हो जाएगा और movements के अनुसार वजह से कुछ जगह पे अर्थक्वेक भी फील करेगा, वी विल फील अर्थक्वेक देयर देयरफॉर। सो दैट्स फर्स्ट वन एंड सेकंड वन कोलिडिंग प्लेट्स, व्हेन हिटिंग ईच अदर, व्हेन द प्लेट्स हिटिंग ईच अदर देयर इज आल्सो ए चांस फॉर अर्थक्वेक। देन प्लेट स्लाइडिंग, प्लेट एक प्लेट दूसरा प्लेट के ऊपर जाएगा और एक प्लेट अदर प्लेट के नीचे जाएगा, सच इन सच कंडीशन ऑल्सो द अर्थक्वेक विल ओकर एंड फॉर्मिंग फ्रैक्चर्स ऑन द रॉक लेयर्स ड्यू टू द टेंशन ऑफ द इंटीरियर ऑफ द अर्थ, और अर्थ के अंदर की जो टेंशन के वजह से कुछ रॉक्स ब्रेक हो जाएगा और रॉक में टेंशन क्रिएट करेगा एंड दैट क्रिएटिंग ए फ्रैक्चर, एक फ्रैक्चर भी फॉर्म हो जाएगा देयरफॉर, और ऑकरिंग ऑफ वॉल्केनिक इरप्शन, और देयर मे बी वॉल्केनिक इरप्शंस का वजह से भी ऐसे होता है। So that's all for the causes of earthquakes.